नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल फन फिट लाइफ में। आज आपके लिए एक नए प्रोडक्ट का रिव्यू लेकर आए हैं जिसका नाम है पतंजलि बहेड़ा चूर्ण। बहेड़ा चूर्ण को बहेड़ा के अर्क से बनाया जाता है जिसमें विविध लाभ हैं। यह खांसी, जमाव, स्वर यंत्र शोथ को ठीक करता है। यह पेट की बीमारियों को भी ठीक करता है और दृष्टि में सुधार करता है। बहेड़ा विटामिन का एक प्राकृतिक स्रोत है जो आपके सर्दी के संक्रमण को ठीक करता है और दृष्टि को मजबूत करता है। यह आपके पेट को शुद्ध करता है और इस प्रकार अपच और कब्ज को नियंत्रित करता है। लंबे समय तक रहने वाली सर्दी और गले के दर्द से तुरंत राहत के लिए बहेड़ा चूर्ण लें। बात करें इसकी प्राइस की तो 10 ग्राम पाउच की कीमत 6 रुपये होती है। इसे भोजन करने से पहले 1 से 2 ग्राम शहद या गर्म पानी के साथ लें। उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। ज़्यादा वात में इसका प्रयोग ना करें। यदि शरीर में ड्राइनेस हो तो इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। धन्यवाद। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे नए वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।